क्या हो रहा है? क्या हो रहा है? हंसना मिट्टू। काय की हंसी आ रही है? मम्मा दूध बहुत गरम है। तो ठंडा हो दे। असं झाला. चोच साफ कर चोच असा. दूध बहुत गरम है तो क्यों पी रहा है? गोड आहे? गोड आहे का बिस्किट? बिस्किट गोड आहे? हे बेटा पण ते अरे कसं येते? क्या खा रहे बिट्टू? बिट्टू क्या खा रहे? हाँ गोड है? हाँ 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 कहाँ गए थे बिस्किट? मालदीव गया हमारे हाथ से, श्रीलंका गया, नेपाल गया, बांग्लादेश कोई खास नहीं है, बैलेंस बना के चल रहा है. ये हमारा 100% दुश्मन था. यहाँ तालिबान आ चुका है. चाइना से तो हमारी दुश्मनी है. चाइना भूटान दोनों, भूटान के विदेश मंत्री से जाके चाइना में बात करके आए हैं. ऊपर वाला आप ले लीजिएगा. म्यांमार में तख्ता पलट हो चुका है. लाओस में भी बाय आपके ले लिया यहाँ पे. बिट्टू बाय कर. काम का है हमने. इजराइल का दुश्मन है. हम लोग इजराइल को बैलेंस करने के चक्कर में बिट्टू बाय बाय बन. यहाँ ग्वादर में चाइना बढ़ गया यहाँ पे. बाय कर. हम लोग रोकते रहे उसकी हे और यहाँ पे कक्स बाजार